के लिए पावागढ़ वाटरफॉल। तो आज का ब्लॉग बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है। तो अभी तक अगर आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस कर दें फ्यूचर वीडियोज़ के लिए। तो गाइस ये वो जगह जहाँ से हमको ऊपर जाना है, 7 मंजिल है कुछ। सो लेट्स गो। व्यूज़ यहाँ के बहुत ही मस्त नज़ारा है। और ये है मेरा फाइटर सद्दाम पठान। इसके इंस्टाग्राम की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, फॉलो करना इस पर जाकर। और भी बहुत सारे फ्रेंड्स हैं, सबसे मैं आपको मिलवाता हूँ। तब तक ये व्यूज़ बहुत अच्छा व्यूज़ था। और अब जाएंगे आगे और एक छोटा सा वाटरफॉल है, वहाँ पर भी जाएंगे। तो गाइस जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया कि हमको यहाँ से अंदर जाना पड़ेगा। यहाँ से आप जाओगे तो वाटरफॉल, वो जो गेट था उसके बाद जो रास्ता दिखा, इसके बाद ये है। तो यहाँ से हम लोग जाएंगे और यहाँ से लगभग 15-20 मिनट चलना है। और तो संभल के आना है। और यहाँ से हमारे लोकेशन के बहुत पास है। पानी का आवाज भी आप लोगों को सुनाई दे ही रहा होगा। तो चलते हैं। I can see my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town. तो गाइस ये हमारा फाइनल डेस्टिनेशन है, पहाड़गढ़ में। ये वाटरफॉल है छोटा सा। तो यहाँ का रास्ता मैंने आपको दिखाई दिया है। तो वीडियो को अगर आप पूरा देखोगे तो आप यहाँ तक इजीली आ सकते हो। तो और भी बहुत सारी प्लेस है यहाँ पर, तो सारी चीज़ें एक्सप्लोर करते हैं। We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah, we are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. तो आई थिंक पानी का आवाज़ बहुत है यहाँ पर, तो मेरा आवाज़ आप लोगों तक नहीं आ रहा होगा। लेकिन ये वाटरफॉल बहुत ही अच्छा है। आप लोग यहाँ पर एंजॉय कर सकते हैं, फैमिली के साथ भी आ सकते हैं। बहुत ईजी है यहाँ पर आना, लेकिन ध्यान तो रखना ही पड़ता है, ठीक है। तो ध्यान रखें और एंजॉय करें। आप मेरे पीछे वाटरफॉल देख रहे होगे। ऐसे बहुत सारे वाटरफॉल है यहाँ पहाड़गढ़ में। और सीरियसली गाइस मैंने ऐसा वाटरफॉल पहले कभी नहीं देखा। और मतलब यहाँ का पानी भी मतलब बहुत ही ज़्यादा ठंडा होता है। तो चलो थोड़ा एंजॉय करते हैं और थोड़े सिनेमैटिक व्यूज़ भी देखते हैं। दूसरा वाटरफॉल जो ऊपर था उससे बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल है ये। तो ऊपर के वाटरफॉल पर तो आप जाए ही, लेकिन ये नीचे भी आओ आप और एंजॉय करें।
जिसके अभी अभी 1K सब्सक्राइबर कंप्लीट हुए हैं, तो इनको भी सपोर्ट करें। इनका चैनल है यूट्यूब चैनल JP स्टूडियो करके, तो इनको जाके सब्सक्राइब करें, शेयर करें इनके चैनल को, और बहुत ही क्रिएटिव वीडियोस बनाते हैं, तो वीडियो को भी देखें। तो इस वीडियो को भी देखना। ये ब्लॉग अगर पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक कर देना। तो चलिए आगे चलते हैं। एक्सप्लोर करने के बाद भूख लगी थी, तो यहाँ पर बहुत फेमस है रोटली और चटनी वाला, तो चलो खाते हैं। और ये बड़ा तालाब, जब हम लास्ट टाइम आए थे तब इतना पानी नहीं था यहाँ पर, और अभी बहुत पानी है। और वहाँ बीच तक तो हम गए थे लास्ट टाइम, जो आपको दिख रहा है वहाँ पर हम लोग गए थे। अभी जा नहीं सकते, तो यहाँ से एक्सप्लोर करते हैं, और यहाँ से व्यूज़ भी बहुत अच्छे दिखते हैं। जब भी हम मतलब पहाड़ आते थे यहाँ पर हम आते ही है, ताकि हम ये व्यूज़ कवर कर सकें आप लोगों के। तो ये फाइनल डेस्टिनेशन है हमारा, यहाँ पर हम हमारे वीडियो को एंड करते हैं। तो गाइस थैंक यू यहाँ तक वीडियो देखने के लिए, और अगर आप लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, ताकि फ्यूचर के अपडेट्स आपको सबसे पहले मिल सके। थैंक यू गाइस फॉर वॉचिंग, बाय गाइस।